हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल पर आवाज़ नहीं आता है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बताता हूं कि अगर आपको भी अपने मोबाइल में साउंड से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको आप कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर अपने फ़ोन पर वॉल्यूम चेक कर लेना है। कभी कभी क्या होता है कि आप लोग यहाँ पर जल्दबाजी में जो है वॉल्यूम को चेक नहीं कर पाते हैं और हो सकता है कि आपके मोबाइल का वॉल्यूम बहुत कम हो, तो इस वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा हो। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का वॉल्यूम चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करना है अपने फ़ोन पर डीएनडी मोड। यानी कि कभी कभी क्या होता है कि अगर आप अपने मोबाइल पर डू नॉट डिस्टर्ब करके एक सेटिंग होता है, तो उसको अगर आप इनेबल कर देते हैं ना, तो आपके मोबाइल पर डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन हो जाता है, जिसके कारण दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर कोई कॉल वगैरह आता है तो आवाज़ वगैरह बिल्कुल भी नहीं करता है। ठीक है, तो ये सेटिंग अगर आपके मोबाइल पर ऑन है तो आप उसको जो है बंद कर दीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल के स्पीकर को चेक कर लेना है। कभी कभी क्या होता है कि अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में जो है धूल वगैरह जम जाते हैं, कभी कभी अगर बहुत दिनों से आप यूज़ करते हैं फ़ोन तो धूल वगैरह यहाँ पर आपके फ़ोन के स्पीकर पर आ जाते हैं। तो आपको उसको अच्छे से साफ़ करना है, जिससे आपके फ़ोन का स्पीकर यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। तो फिर उसके बाद आपको आवाज़ में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, और आप चाहें तो अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए, या तो फिर अपने फ़ोन में एक बार जो है स्विच ऑफ करिए और दोबारा से उसको ऑन करके देखिए। तो ऐसा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर कभी कभी ना आपके मोबाइल अगर पुराना हो जाता है, ठीक है, यानी कि अगर आप बहुत दिनों से यूज़ कर रहे हैं, 5 से 6 साल हो चुका है और आप अपना एक ही फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, तो उस फ़ोन में दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पर आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो अगर आपके मोबाइल पर सॉफ्टवेयर अपडेट अगर आता है तो आप लोग तुरंत से सॉफ्टवेयर को अपडेट करिए। तो इसमें क्या होगा कि जैसे ही आप सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे तो आपका हो सकता है कि आपने जो है कोई सेटिंग किया हो तो इसके वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा हो। तो ये सभी चीज़ें अगर आप सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। तो इस तरीके से आपको दोस्तों इन सभी बातों का ध्यान रखना है, जिसके बाद आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। बट दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में हार्डवेयर का प्रॉब्लम आता है, यानी कि आपके मोबाइल का स्पीकर अगर डैमेज हो चुका है, तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको अपने फ़ोन को अपने आसपास के मोबाइल शॉप पर ले जाना होगा। तो वहाँ पर से ही जो है आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व किया जा सकता है, क्योंकि ये जो फिजिकल डैमेज का जो प्रॉब्लम रहता है वो सेटिंग वगैरह करने से प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।